इंडियन रेलवे दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क में से एक माना जाता है, जहां रोज लाखों यात्री सफर करते हैं। और भारत में अभी भी बहुत ट्रेनें हैं जो डीजल से चलती है। आपने कभी नोटिस किया होगा कि जब भी ये ट्रेनें किसी स्टेशन पे खड़ी होती है तो उस ट्रेन का ड्राइवर कभी इंजन को बंद नहीं करता है। तो अब सवाल ये आता है कि गाड़ी जब चल ही नहीं रही होती है तो ड्राइवर इंजन को क्यों नहीं बंद करते हैं। देखिए, ट्रेन की डीजल इंजन बंद नहीं करने का कई वजह होता है। पहला, अगर इंजन को बंद कर दिया जाए तो उसके कंप्रेसर पे गलत असर पड़ता है, जिससे उसका ब्रेकिंग सिस्टम फेल हो सकता है। दूसरा, इन इंजन में एक बैटरी लगी होती है और ये तभी चार्ज होती है जब इंजन चालू होता है, और ये जब बैटरी चार्ज नहीं होगा तो ट्रेन का लोकोमोटिव सिस्टम इफेक्ट हो सकता है। तीसरा, अगर ट्रेन की इंजन को बंद कर दिया जाए तो इसको फिर से चालू करने में लगभग 20 मिनट का समय लगेगा और स्टार्ट करने में फ्यूल का कंजप्शन भी ज्यादा होगा। इसलिए ट्रेन की डीजल इंजन को किसी भी स्टेशन पे बंद नहीं किया जाता है। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें।